बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैर वाफ़ियत से होंगे। 9, 10, 11, 12 और 13 मई यानी आइंदा आने वाले 5 दिनों के दौरान मुल्क भर में मौसम की क्या सूरत हाल रहेगी, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन और मुख्तसर रिपोर्ट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मगरबी हवाओं का नया सिलसिला पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर असरअंदाज होना शुरू हो चुका है। यह मगरबी सिलसिला पाकिस्तान के वस्ती, बलाई और चांद एक जनूबी इलाकों को मुतासर करेगा। नामालूद हवाएं वस्ती और जनूबी इलाकों में दाखिल हो चुकी हैं, जिसके नतीजे में मुल्क भर में आंधी और गरज चमक के साथ बाज़ मकामात पर शदीद यालाबारी के साथ ज़बरदस्त बारिश का इम्कान है। अगर शहरों के नाम और उनकी तफसीलात आपके साथ अपडेट करता चलो तो उम्मीद की जा रही है कि मोहतरम नाज़रीन 9 मई जुमा के रोज से लेकर 13 मई तक पाकिस्तान के तमाम शुमाली वस्ती और जनूबी इलाकों में ज़बरदस्त बारिशों का इम्कान है। कहाँ कहाँ पर बारिशें मुतवक्की हैं, तो इस हवाले से बड़ी अपडेट पेश खिदमत है। सबसे पहले मोहतरम नाज़रीन बात कर लेते हैं 9 से लेकर 13 मई के दौरान कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों की। तो उम्मीद की जा रही है कि कश्मीर में नीलम, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, बाग, पूंछ, कोटली, बिम्बर, मीरपुर समेत 9 से लेकर 13 मई के दौरान वक्फे वक्फे से ज़बरदस्त बारिशों का इम्कान है। इस दौरान तेज़ हवा और गरज चमक के साथ बादल बने। इस दौरान कहीं पर हल्की, कहीं पर मुतदिल से तेज़ और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश के साथ शदीद यालाबारी का इम्कान मौजूद रहेगा। अगर मोहतरम नाज़रीन बात करते चलें इस दौरान गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों की, तो उम्मीद की जा रही है कि 9 मई से लेकर 13 मई तक गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों जिसमें दियामीर, अस्तोर, स्कर्दू, गिलगित, हुंजा, चिल्ला, श्रीनगर, पुलवामा, राजौरी, जम्मू, उधमपुर, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, बाग, पूंछ, हवेली, शोपियां, लेह लद्दाख, कारगिल, अनंतनाग के इलाकों में ज़्यादा मकामात पर उम्मीद की जा रही है कि मोहतरम नाज़रीन 9 से लेकर 13 मई के दौरान वक्फे वक्फे रोजाना की बुनियाद पर बादल बने। इस दौरान कहीं पर हल्की, कहीं पर मुतदिल से तेज़ और बाज़ मकामात पर ज़बरदस्त बारिश का इम्कान है। इस दौरान पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान मौजूद रहेगा। अगर मोहतरम नाज़रीन पंजाब के हवाले से बात की जाए तो उम्मीद की जा रही है कि पंजाब और इस्लामाबाद में 9 से लेकर 13 मई के दौरान वक्फे वक्फे से बादल बने। इस दौरान कहीं पर हल्की, कहीं पर मुतदिल से तेज़ और बाज़ मकामात पर ज़बरदस्त बारिश का इम्कान है। लाहौर, रावलपिंडी, गुजरांवाला, फैसलाबाद, साहिवाल, मुल्तान, डीजी खान, बहावलपुर, बहावलनगर, रहीम यार खान समेत मुख्तलिफ अजला में आंधी और गरज चमक के साथ शदीद यालाबारी का इम्कान है और बारिश भी तवक्को है। अगर मोहतरम नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों की बात की जाए तो उम्मीद की जा रही है कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों चित्राल, दीर, सवात, एबटाबाद, मानसरा, मर्दान, कोहाट, बन्नू, डीआई खान समेत दीगर अजला में उम्मीद की जा रही है कि 9 से लेकर 13 मई के दौरान वक्फे वक्फे से बादल बने। इस दौरान शदीद मौसम सूरत का इम्कान है। शदीद गरज चमक के तूफान बनने, इस दौरान शदीद मूसलाधार बारिशों का इम्कान इन इलाकों में मौजूद रहेगा। बलोचिस्तान के इलाकों की बात की जाए तो उम्मीद की जा रही है कोयटा, जरत, चमन पेशीन, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, सिब्बी, जोब, खुजदार, मुसाखेल, आवारान और इनसे मिले इलाके के ज़्यादातर मकामात पर उम्मीद की जा रही है कि मोहतरम नाज़रीन 9 से 13 मई के दौरान बादल बने। इस दौरान कहीं पर हल्की से मुतदिल और चंद एक मकामात पर तेज़ बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। सिंध के इलाकों की बात की जाए तो उम्मीद की जा रही है कि सिंध के मुख्तलिफ इलाकों सखर, लाड़कना, जैकबाबाद, जामशोर, मटियारी, कश्मीर, घोटकी, खैरपुर, मीरस, मीरपुर खास, थरपरकर, उमरकोट, सांगड़ और दीगर अजला शामिल हैं। इन इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर उम्मीद की जा रही है कि 9 और 10 मई के दौरान बादल बने। इस दौरान कहीं पर हल्की, कहीं पर मुतदिल बारिश का इम्कान है। इस दौरान तेज़ आंधी का इम्कान मौजूद रहेगा। मोहतरम नाज़रीन पाकिस्तान के तमाम शुमाली वस्ती और जनूबी इलाकों में शुमाल से लेकर जनूब तक उम्मीद की जा रही है 9 मई से लेकर 13 मई के दौरान वक्फे वक्फे से बादल बने। इस दौरान कहीं पर हल्की, कहीं पर मुतदिल से तेज़ और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। इस दौरान शदीद मौसम सूरत का इम्कान कई इलाकों में मौजूद रहेगा। तो यहाँ के जितने भी किसान भाई हैं, जिसमें पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के किसान भाई हैं, तो यहाँ के किसान भी मोहतात रहें और एहतियाती तदबीर अख्तियार करें ताकि मौसमी नुकसान से बचा जा सके। तो मोहतरम नाज़रीन उम्मीद करते हैं आप हमारे दी गई मालूमात से मुत्तफिक होंगे। मुल्क भर के मौसम के हवाले से हर खबर हासिल करने के लिए बराए मेहरबानी मेंबर्स चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें ताकि हमारी हर आने वाली नई अपडेट आप तक बराबर पहुँच सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।